बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सफदर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल महरिया डेयरी फार्म। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं मेरे सारे दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको इस तरह बात याद रखे। दोस्तों, 7 मार्च 2024 बरोज़ जुमेरात, तो माशाल्लाह आज बहुत ही अनमोल हीरे लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। टोटल 2 बछड़ियाँ हैं, दोनों गब्बन हैं। कितने मंथ की गब्बन हैं, मुँह से क्या दांत है, क्या नस्ल है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले मैं आपको अपनी लोकेशन बताऊं। जो लोकेशन हमारी है, ज़िला लिया, शहर फतेहपुर शहर से 3 किलोमीटर मगरब वाली साइड पे हमारा फार्म है। बाकी मजीद मालूमात लेने के लिए नंबर स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है, कॉल और व्हाट्सअप आप मजीद रब्ता कर सकते हैं। तो दोस्तों, नंबर 1 पे जानवर चेक करें। माशाल्लाह इंपोर्टेड डच फ्रीजियन, बहुत खूबसूरत नायाब हीरा है दोस्तों। बड़े बॉडी स्ट्रक्चर में है, हैवी वेट है। इसकी खूबसूरती देखें दोस्तों, चमक देखें दोस्तों। लाइक शेयर जरूर तो बनता है और प्यारा सा कमेंट्स भी करना है आपने। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करें। तो ऐसे जानवर खरीदने के लिए आप महरिया डेयरी फार्म का विजिट करें। दोस्तों, ये जो बिजली आपके सामने चल रही है, मुंह से 2 दांत है, 6.5 मंथ की फर्स्ट टाइमर गब्बन है, डॉक्टर पास है। तो दोस्तों, जो इसकी हम डिमांड कर रहे हैं, साथ साथ मैं आपको डिमांड भी बताता जाऊंगा। इनकी जो डिमांड हम कर रहे हैं वो 3,50,000। इसमें हल्की फुल्की कमी पेशी होगी, ज़्यादा नहीं होगी। अगर ये बछड़ी किसी फार्म पे खड़ी हो, यकीन कर लो वो आपको 4 लाख से कम कभी भी नहीं देगा। इसका अडर क्वालिटी चेक करें, थन देखें, बहुत खूबसूरत थन लगे हुए हैं, मिल्किंग वाली ही पर है। इंशाल्लाह 25 लीटर दूध देने वाला जानवर है। दोस्तों, नंबर 2 पे चेक करें, जर्सी और फ्रीजियन क्रॉस। तो माशाल्लाह बड़े कद की बछड़ी है, हैवी वेट है दोस्तों। ये 7 मंथ की कंफर्म गब्बन है, डॉक्टर पास है। तो दोस्तों, मजे की बात ये अभी मुंह से ये कच्ची खीरी है। टोटल इनकी जो एज होगी 18 मंथ होगी। 18 मंथ की टोटल बछड़ी है, 7 मंथ की गब्बन है, मुंह से खीरी है, फास्ट टाइमर है, डॉक्टर पास है। दोस्तों, इसकी ग्रोथ देखें, इसकी चमक देखें, इसके छोटे छोटे सींग हैं। बाकी इनका पुट्ठा पोड़ा चेक करें, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हीरा है दोस्तों। ये भी फास्ट स्वेप इंशाल्लाह 25 प्लस करने वाला जानवर है। इसकी हवाने की क्वालिटी देखें, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है दोस्तों। इसकी भी डिमांड 3,50,000। अगर ये दोनों हमसे इकट्ठी उठाएगा तो 7 लाख इसकी कीमत है। बाकी हल्की फुल्की कमी पेशी होगी।